वीडियो से पहले एक इम्पॉर्टेंट मैसेज आप सबके लिए। जैसे कि आप सब जानते हैं कि कोविड-19 यानी कि कोरोना वायरस जो चाइना में शुरू हुआ था, अब दुनिया के बहुत सारे मुल्कों में पहुंच चुका है, साथ ही पाकिस्तान में भी आ चुका है। इसलिए मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि एक सैनिटाइज़र और ये मास्क इसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, दूसरों से मिलना थोड़ा कम कर दें और हुजूम में बिल्कुल ना जाएँ और अपने हाथ बहुत जल्दी और सही तरीके से धोएँ। कम से कम 10 सेकंड तक अपने हाथ ज़रूर धोएँ। Thank you. Back to the video. Hello guys, what is up? मैं हूँ गेमर रूट हुज़ैफा। गेमर नहीं, टेक डूड, जो मेरा हर वीडियो का तो नहीं, हर टेक वीडियो का टाइटल है। और आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इसकी ऑडियोनिक के क्या है भैया, ब्लूबीट्स ऑडियोनिक B707 जो कि ब्लूटूथ वायरलेस हेडफोन है। तो लेट्स स्टार्ट। तो पहले सबसे पहले हम इसका डब्बा खोलें। डब्बा भी नहीं, इसमें एक माइक भी है। इसको साइड करते हैं। ये इसकी केबल है, चार्जिंग केबल, और ये केबल है आई थिंक माइक के लिए है या फिर किसी स्पीकर वगैरह से कनेक्ट करने के लिए है। ये एक ऑडियोनिक का वारंटी कार्ड शायद है, और ये इंस्ट्रक्शन है। जैसे कुछ करते हैं साइड। डब्बे में और कुछ ज़्यादा इसके बारे में लिखा हुआ तो नहीं है। बिल्ट इन माइक है, इसमें कार्ड स्लॉट है, बिल्ट इन FM रेडियो, और इससे हम कॉल भी कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट। ये आ गया। इसकी यहाँ पे तार बनी हुई है, इसको खोलते हैं पहले। तो ये आ गया हमारे पास हेडफोन। तो यहाँ पे इसकी चार्जिंग पोर्ट है, ये इसकी वही तार की पोर्ट, जो स्पीकर वाला वायर होता है उसकी पोर्ट, और यहाँ पे वॉल्यूम का बटन और कनेक्शन का बटन वगैरह है, और ये पावर बटन है। और ये ऑन हो चुका है। इसमें ग्रीन लाइट यहाँ पे जल रही है, इसका मतलब है कि ऑन हो चुका है। और इसको आप छोटा बड़ा भी कर सकते हैं यहाँ से। इस तरह से। तो इसकी तारों को खोल लेते हैं, दोनों जो ये तार हैं। ये बहुत अच्छा है ब्लूटूथ हेडफोन के लिए। अगर आपका ब्लूटूथ हेडफोन चाहिए तो ये बेस्ट ऑप्शन है। और मज़े की बात ये है कि बजट के अंदर भी है, ओनली 2000 रुपीज़। इसको चार्ज करने के लिए आप कोई भी नॉर्मल चार्जर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये यहाँ पे लाइट ब्लिंक कर रही है, ये इसके तार को कनेक्ट करने के लिए, और ये चार्जिंग पोर्ट। ये हेडफोन आप नॉर्मल वीडियोस वगैरह, गाने वगैरह के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ ये गेमिंग के लिए भी बहुत अच्छा है। मगर अगर आपको एक फुल गेमिंग हेडसेट चाहिए तो आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं, रेड ड्रैगन टेलस वाली। जैसे यहाँ पे कार्ड स्लॉट भी है, अब इसको एक्टिवेट करके चेक करते हैं। अब मैं यहाँ पे उसे कनेक्ट करके दिखा दूँ। हाँ, तो भाई इधर लिखा हुआ आ चुका है ब्लूबीट्स। पहले इसको पेयर करते हैं। अब ये कनेक्ट हो चुका है।
और अगर इस पर ब्लूटूथ काम ना भी करे तो इसमें एक और ऑप्शन भी है। पहले इसको ब्लूटूथ बंद कर दें। इसको वायर इस ऑक्स से भी कनेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से इसको वायर से भी कनेक्ट किया जा सकता है। हाँ तो गाइस अब यहीं तक थी वीडियो, और प्लीज़ मेरे मैसेज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अमल भी कीजिएगा, ताकि हम सब पाकिस्तानी मिलकर कोरोना को हरा सकें और दुनिया को ये साबित कर दें कि हम पाकिस्तानी किसी चीज़ से नहीं डरने वाले, हम सिर्फ अल्लाह से डरते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।